अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद होगी आपके यहाँ पर सब ठीक ठाक होंगे, सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, अपने सामान में रखे। व्यूअर्स उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। और उम्मीद आज जो है हम आपको दिखाने जा रहे हैं, जो हमने घाघरा जोड़ा पकड़ा था वो माशाल्लाह से अंडे दे चुका है और उसकी वीडियो आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। चलें आपको कैमरा बैक करके और कबूतर भी दिखाते हैं और उसको कैसे बिठाया हुआ है और कटोरा रखा हुआ, बर्तन वर्तन रखा हुआ है, जो कुछ रखा वो भी आपको दिखाते हैं। और देखें कि अंडे दे के बैठ गया जोड़ा, आपके साथ शेयर कर रहे हैं। चलें आपको वीडियो में दिखाते हैं, कैमरा बैक कर रहा हूँ मैं भी। देखें व्यूअर्स, ये बैठा हुआ है घाघरा जोड़ा और अभी मैंने इसको एक छोटा सा मार्क कर दिया था। पिछली बार भी मैंने आप लोग को साथ शेयर किया था इसको मैंने किस टाइप में रखे हुए हैं और कैसे सेटिंग में रखा हुआ है व्यूअर्स। और इसके बच्चे निकलेंगे वो भी आपको दिखाएंगे, उसको कैसे केयर करनी है इनके बच्चों की और क्या क्या मैंने सेटिंग की भी है इन जोड़े के लिए, और आपको सब दिखाएंगे व्यूअर्स। चलें मेरे साथ रहना, अभी मैं आपको दरवाज़ा खोल के भी दिखाता हूँ व्यूअर्स। ये देखें व्यूअर्स, जोड़ा बैठा हुआ है माशाल्लाह से। जोड़ा बहुत ही लाजवाब पकड़ा था मैंने, देखें। और अंडे भी दिए मैं इसने, देखें 2 अंडे दिए मैं। देखें व्यूअर्स, 2 अंडे दे के बैठा हुआ है ये जोड़ा माशाल्लाह। घाघरा बनारसी टाइप का घाघरा नर है व्यूअर्स, ज़रद घंटों में है और मादी भी ऐसे ही मछेरी टाइप की है, ज़रद घंटों में मादी भी है व्यूअर्स। देखें माशाल्लाह से कितना बेहतरीन जोड़ा पकड़ा था और आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और व्यूअर्स माशाल्लाह से अंडे दिए हुए हैं, अभी इंशाल्लाह बच्चे भी निकलेंगे, आपको वो भी दिखाएंगे। और जो मेरे चैनल में नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन के बटन को दबा देना ताकि हमारे आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिलती जाए।